Subscribe now and press the bell icon. Never... अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ डॉक्टर सैफुल्लाह, डॉक्टर ऑफ मेडिसिन एंड होम्योपैथिक फिजिशियन। मौसम जब भी बदलता है तो नज़ला ज़ुकाम और फ्लू की तकालीफ घेर लेती हैं। छींकों से ये स्टार्ट होता है और नाक बहने लगती है, गले में खराश, वरम, हेडेक, जिस्म दर्द, फीवर और तपकनसी महसूस होने लगती है। ये ज़्यादातर रीनो वायरस, इन्फ्लुएंज़ा वायरस, पैरा इन्फ्लुएंज़ा वायरस, एंटीरो वायरस एंड एडिनो वायरस की वजह से होता है। इसका ट्रीटमेंट, नीम गर्म पानी नाक में चढ़ाने या वुज़ू करने से, नाक में पानी से चढ़ाने से कई वायरस जो होते हैं वो धुल जाते हैं और बंद नाक जो होती है वो खुल जाती है और नाक की झिल्लियाँ जो होती हैं उनका वरम कम होने लगता है। इसके अलावा नीम गर्म पानी में यूकलिप्टस ऑयल की चंद बूंदें, जिसे सफ़ेदा कहते हैं, और ये पौधा जो होता है हर जगह आजकल मौजूद होता है, कि चंद पत्ते डालकर भी अगर उसका ये नीम गर्म पानी जो होता है उसको नाक में चढ़ाया जाए तो इससे काफ़ी सारा फ़ायदा होता है। और इसके अलावा 1 कप गरम उबलते हुए पानी में 1 चम्मच शहद और आधा नींबू जो होता है निचोड़ कर पीने से काफ़ी सारा जो है उससे रिलीफ मिलता है। इसके अलावा डॉक्टर जेम्स इडेविक के मुताबिक दारचीनी का सफ़ूफ आधा चम्मच नीम गर्म पानी में और 1 चम्मच शहद इसके साथ मिलाकर पिएँ तो ये बहुत मुफीद होता है और ये दर्द कुश असरात भी रखता है। कुदरती नेचुरल होम्योपैथिक अद्वियात, नाक से पानी बह रहा हो और छींकें अगर कसरत से आ रही हों और उसके साथ साथ खांसी भी हो तो उसके लिए सबा डीला, ये 30 पोटेंसी में इस्तेमाल की जाती है। बड़ों के लिए 4 से 5 ड्राप और बच्चों के लिए 1 से 2 ड्राप दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल किए जाते हैं। और इसके अलावा अगर नाक से तेज़ाबी किस्म का पानी जो है वो बह रहा हो, छींकें आ रही हों, गले के अंदर केरा महसूस होता हो और सर दर्द हो रहा हो तो उसके लिए एलियम सिपा, ये 30 पोटेंसी में इस्तेमाल की जाती है, जो कि इंतहाई मौसर और मुफीद होती है। इसके अलावा खांसी, ज़ुकाम, बुखार एक साथ हो रहे हों तो उसके लिए जस्टिशिया, ये 30 पोटेंसी में इस्तेमाल की जाती है, जो कि इंतहाई मौसर और मुफीद होती है। इसके अलावा मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल हैप्पी लाइफ डॉक्टर सैफ का विज़िट करें, लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।